हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को जो नंबर्स दूंगी वो एस्थमा, ब्रोंकाइटिस और इन जनरल टू रिलीफ फ्रॉम दी कफ है। ये कोई भी नंबर्स यूज़ कर सकते हैं आप, जिनको एस्थमा का प्रॉब्लम है, चेंज ऑफ सीज़न का प्रॉब्लम है, जिनको ब्रोंकाइटिस है और जिनको कफ यूजुअली हो जाता है, वो तीनों जने ये नंबर्स यूज़ कर सकते हैं एज़ पर योर कंडीशन। और ये नंबर बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बड़े भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे जिनको ब्रोंकाइटिस है, अगर उनको चेंज ऑफ सीज़न में इश्यूज़ होते हैं तो वो सीज़न जब चेंज होने वाला है उससे 10 दिन 15 दिन पहले से ही ये प्रोसेस स्टार्ट कर दें, नंबर लिखना शुरू कर दें, तो हो सकता है चेंज ऑफ सीज़न में उनको प्रॉब्लम पता ही नहीं चले। एस्थमेटिक तो लिखते ही रहें, धीरे धीरे वो क्योर हो जाएगा। सो आप ट्राई करके देखिए। मैं ये नंबर आप लोग को बताती हूँ। एस्थमा के लिए है 21224113, 21224113। ब्रोंकाइटिस के लिए है 5312 798, 5312 798। और कफ के लिए है 1172 844, 1172 844। आपको ब्लू पेन से लिखना है अपनी बॉडी पे, थाइस पे। मेरे प्रीवियस वीडियोस में मैंने मेंशन किया हुआ है कि कैसे नंबर्स को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये सारे डिवाइन नंबर्स हैं। और अगर बॉडी पे नहीं लिखना चाहते हैं तो आप लोग अपनी बॉटल पे स्टिकर लगा सकते हैं या पेपर पे लिख के उस पर बॉटल रख सकते हैं। बट प्लीज़ अगर पॉसिबल है तो 1 या 2 मिनट आप उस पानी को ज़रूर हील करिए, अपने एफर्मेशंस ज़रूर डालिए और उसमें यही प्रे करिए कि आपकी जो भी ये प्रॉब्लम है वो ठीक हो चुकी है। और करके देखिए, विदिन 21 डेज़ आप लोग को रिजल्ट्स भी मिलने लगेंगे। तो आप ये ट्राई करके देखिए और जिसको पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल रहे हैं वो प्लीज़ मुझे मेंशन करें कमेंट्स में। जिनको कोई कन्फ्यूजन है वो मेरे से क्लियर कर ले, डाउट्स क्लियर कर ले, मेंशन कर दीजिए कमेंट्स में, मैं रिप्लाई कर दूँगी। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जितना हो सकता है शेयर करिए। थैंक यू।